સરસ મજાના એક નવા વિડિયોમાં આપ સૌ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું સ્વાગત છે આજે આપણે ભાગ બે હિન્દી સ્વાધ્યાય પોથી ધોરણ પાંચમાં પાઠ નંબર જે નવ કેસા શોર એનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ પહેલો પ્રશ્ન આપણે જોઈએ દીએ ગયે વિકલ્પો સે સહી વિકલ્પ ચૂન કર रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए बिरजू चाचा ने खेत में सब्जियां बोई थी बी, पेड़ की चाया में बिरजू चाचा को खाली जगह आ गई तो नींद आ गई त्रीज आलू सब्जियों में सरताज है चौथा शक्करकंद स्वाद में मीठा होता है पांचवा गाजर का रंग लाल होता है दूसरा प्रश्न कोष्ठक के उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए फीकी आलू शक्करकंद टमाटर और कचूमर पहलू सभी सब्जियाँ सभी सब्जियाँ आलू बिना अधूरी है दूसरा प्रश्न है शक्कर ने कहा मैं आलू का मित्र हूँ तीसरा सब्जी के अलावा कचूमर और सलाड में भी बंद गोभी का स्थान है हरी मिर्च के बिना सभी सब्जियां फीकी है टमाटर का खट्टा मीठा स्वाद सबको अच्छा लगता है तीसरा प्रश्न है विधान से सब्जी पहचान कर विधान के आगे उसका नाम लिखिए पहला है टमाटर दूसरा है लौकी आलू करेला बैंगन ककड़ी और शकरकंद। पहला मैं सब्जियों सब्जियों में सरताज हूँ तो आलू आ। दूसरा है मेरा स्वाद मीठा है मैं जमीन के अंदर पैदा होता हूँ शकरकंद। तीसरा है मैं कड़वा हूँ बुखार आदि बीमारियों में उपयोगी हूँ करेला चौथा मैं लाल रंग का हूँ बच्चों बूढ़ों को मैं खूब भाता हूँ टमाटर पांचवा मैं लंबी हूँ मुझे लोग कच्ची भी खा जाते हैं ककड़ी छठा मेरा रंग काला है मेरे माथे पर हरे रंग की कलगी है बैगन मैं लंबी हूं मेरा हलवा बनता है लौकी चौथा प्रश्न नीचे दी गई सब्जियों के रंग रूप आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए बैगन बैगन काले रंग का होता है उसके माथे पर हरे रंग की कलगी होती है वेगन गोल या लंबा होता है टमाटर टमाटर लाल रंग का होता है उसका खट्टा मीठा स्वाद सबको अच्छा लगता है टमाटर गोल होता है तीसरा करेला करेला हरे रंग का होता है वह ज्वर मधु मधुप मधुप्रमेह जैसी बीमारियां ठीक करने में उपयोगी है उसका स्वाद कड़वा होता है उसके दोनों चोर नुकुल नकु, नुकीले होते हैं लौकी लौकी हरे रंग की और लंबी होती है लौकी का हलवा बनता है गाजर गाजर लाल रंग का होता है गाजर मीठा होता है गाजर लंबा और एक और से नुकीला होता है पांचवा प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला बिरजू चाचा कहाँ आराम कर रहे थे बिरजू चाचा पेड़ की छाया में आराम कर रहे थे दूसरा सभी सब्जियां क्यों इकट्ठी हुई थी तो सभी सब्जियां खेलने के लिए इकट्ठी हुई थी तीसरा सब्जियां खेलते खेलते क्या करने लगी तो सब्जियां खेलते खेलते नोकझोंक करने लगी पांचवा है चौथा कौन सी सब्जी कलगे कलगीदार होती है बैगन की सब्जी कलगी कलगीदार होती है पांचवा हरे रंग की सब्जियों के नाम लिखिए तो हरे रंग की सब्जियों करेला पालक मेथी की भाजी बंद गोभी भिंडी लौकी ककड़ी चीड़ा कुद्रू फली ककोड़ा परवल आदि है सट्ठा प्रश्न है किन किन सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है तो करेला ककोड़ा और मेथी की भाजी का स्वाद कड़वा होता है सातवा ऐसे फल बताइए जिनकी सब्जी भी बनती है आम करेला अंगूर अमरूद आदि फलों की सब्जी भी बनाई जाती है आठवा बैगन ने सबको क्या सलाह दी तो बैगन ने सबको शांत किया और कहा आप सब अपने अपने स्थान पर उपयोगी एवं सही है मिलजुल कर रहने में ही हमारी छठा प्रश्न है, है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला कचूमर कचूमर में किन किन सब्जियों का उपयोग होता है कचूमर में बंद गोभी मूली गाजर बीट प्याज ककड़ी मिर्च टमाटर आदि सब्जियों का उपयोग होता है दूसरा है आलू से खाने की क्या क्या चीज़ें बनती है तो आलू से चाट चिप्स टिकिया जैसी चटपटी और मज़ेदार खाने की चीज़ें बनती है तीसरा मसालों से रसोई में क्या फर्क पड़ता है तो मसालों से रसोई का स्वाद रसोई का स्वाद और सुगंध मिलते हैं चौथा जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियों के नाम लिखिए आलू गाजर प्याज मूली रतालू लहसुन शकरकंद और और जमीनकंद आदि ज़मीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियां है पांचवा, बेलों पर होने वाली सब्जियों के नाम लिखिए ककड़ी करेला कुम्हड़ा तोरई, लौकी कुदरू परवल सेम आदि सब्ज़ियों बेलों पर होती है सातवा प्रश्न है निम्नलिखित मुहावरे के अर्थ लिख कर वाक्यों में प्रयोग कीजिए पहला नोक जोक करना तो चेड़सार करना उग्र चर्चा करना वाक्य दोनों भाई अपनी अपनी कमाई के बारे में नोक जोक करने लगे दूसरा है बात काटना तो बीच में बोल उठना तो माँ बेटे की बातचीत चल रही थी की बहन ने बात काटते हुए कहा तीसरा मुंह में पानी आ जाना तो खाने की इच्छा होना जलेबी की बात चुनते ही तनिष के मुंह में पानी आ गया आठवा है कोष्ठक के उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए जमीन पेड़ लता और पौधे बेगन पौधे पर होता है दूसरा है भिंडी पौधे पर होती है तीसरा ककड़ी लत्ता पर होती है चौथा जामुन पेड़ पर लगते हैं पांचवा है पांच मूली जमीन के अंदर होती है छठा है गाजर जमीन के अंदर होता है सेम लत्ता पर होती है और आठवा है अमरूद जो पेड़ पर होता है नौवा प्रश्न है गुजराती में अनुवाद कीजिए सभी सब्जियां मेरे बिना अधूरी हैं બધી શાકભાજીઓ મારા વગર અધૂરી છે સુગંધ પ્રદાન કરે તો મસાલા રસોઈને સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે ચોથા હૈ કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે લીધે બહુત લાભદાયી હૈ કારેલા આરોગ્ય માટે ખૂબ લાભદાયક છે पांचवा बिरजू छासा सो गई है तो बिरजू काका सोई का, -का निम्नलिखित प्रश्न दसवा निम्नलिखित लिखित वाक्य से विशेषण चाटकर लिखिए पहला है, है विशेषण तो नवीन ऊंचा लड़का है तो ऊंचा यह विशेषण है दूसरा है यह मीठा चिक्कू है तो मीठा यह विशेषण है मीना लाल गाजर खा रही है तो लाल है यह विशेषण है चौथा है ऋत्विक ने बड़ा खिलौना खरीदा तो बड़ा वो क्या होगा विशेषण होगा पांचवा हमारी कक्षा में पैंतीस हमारी कक्षा में पैंतीस लड़के हैं पैतीस है क्या है विशेषण है यह अच्छा चित्र किसने बनाया अच्छा सातवा गिलास में थोड़ा पानी है थोड़ा दसवा प्रश्न है निम्नलिखित वाक्यों से क्रियापद चाट कर लिखिए क्रियापद जो क्रिया करता है कोई भी घटना हो कोई भी वस्तु हो उसमें हमें जो क्रिया दिखाई दे मोहन पढ़ता है तो यहाँ पर क्रिया क्या हुई है पढ़ना तो पढ़ता है दूसरा कनक दौड़ता है तो क्रिया क्या होगी दौड़ना यह क्रिया है ले दौड़ता है तीसरा है सलीम पानी पीता है तो पीता है पीने की चौथा है गीता खाना खाती है तो खाना खाना यह क्रियापद है रुचा गीत लिखती है तो लिखती है विजय खेलता है तो खेलता है भिन्न शब्द पर गोला कीजिए मूली बैगन आम तो या आम पर हम ऐसा गोला करेंगे दूसरा है रतालू सेब लौकी पालक तो सेब पर हम गोला करेंगे तीसरु अनार केला कुदरू अंगूर तो कुदरु पर हम गोला करेंगे चौथा है भिंडी बंद गोभी तुरई अने केला तो केला पर पांचवा है पपीता सेम करेला और प्याज तो पपीता पर हम ऐसा गोला छठा है लहसुन कद्दू अदरक मिर्च तो कद्दू पर इसे करेगी सातवां है चंपा चमेली कनेर तो करेले पर हमेशा करेंगे तेरवा है कोष्टक में तेईस सब्जियों के नाम छिपे हैं उस पर गोला कीजिए और नीचे हिंदी और गुजराती नाम के जोड़े लिखिए यहाँ पर जो हमने किया है इस तरह आपको भी कर लेना है और नीचे नाम लिख देना है गुजराती और हिंदी में लिखिया है प्याज है बैगन फूलगोभी करेला बंद गोभी टमाटर भिंडी लहसुन लौकी पालक कुद्रू मूली रतालू धनिया जमीनकंद हरी मिर्च तुरई चचरीडा अदरक शकरकंद कद्दू आलू मटर गाजर शलगम और ककड़ी प्रश्न है उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए तो प्रशंसा और निंदा तो अच्छे कार्य करने वालों की प्रशंसा होती है बुरे कार्य करने वालों की निंदा होती है पहला अधूरा तो पूरा होगा वाक्य मूर्ख लोग काम अधूरा छोड़ देते हैं समझदार लोग काम पूरा करते पसंद तो नापसंद मुझे नियमित चात्र पसंद है और मुझे अनियमित चात्र पसंद है तीसरा है भलाई तो बुराई होगा अच्छे लोग हमेशा दूसरों की भलाई करते हैं बुरे लोग हमेशा दूसरों की बुराई करते हैं शांत तो अशांत कक्षा में विद्यार्थी शांत रहते हैं तो पढ़ाई में फायदा होता है और कक्षा कक्षा में विद्यार्थी अशांत रहते हैं तो पढ़ाई में नुकसान होता है पंद्रवा है उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए सुगंध तो सुवास होगा फूलों की सुगंध सबको अच्छी लगती है फूलों की सुवास जब सबको अच्छी लगती है पहला है आरोग्य तो स्वास्थ्य भारत का आरोग्य अच्छा है भारत का स्वास्थ्य अच्छा है दूसरा है मन भावन एटले मन पसंद मेरा मन भावन फल केला है तो मेरा मनपसंद फल केला है सरताज तो सर्वश्रेष्ठ आलू सब सब्जियों में सरताज है आलू सब सब्जियों में सर्व श्रेष्ठ है बहुत तो अधिक वाले के पास बहुत गाय है वाले के पास अधिक गाय के बारे में पांच सात वाक्य लिखिए यह सब्जी मंडी का चित्र है सब्जी मंडी में सब्जी की दुकानें लगी हुई है दुकानों पर ग्राहक खड़े हैं। एक दुकानदार की सब्जी बिकी नहीं है वह ग्राहक की राह देख रहा है दूसरे दुकानदार के पास से एक लड़की सब्जी खरीद रही है एक ठेले वाले ने भी एक ठेले वाला भी दिखाई दे रहा है वह सब्जी बेच रहा है सत्रवा प्रश्न है पहले और दूसरे चित्र में पांच भेद बताइए। तो पहला चित्र है उसकी बात करते हैं पहला है एक खेत है एक किसान हल चला रहा है तीसरा एक खेत जोत रहा है दो लड़के दिखाई दे रहे हैं नाचता हुआ मोर दिखता है एक बकरी लड़के के आगे है दूसरा जो ये तो दो खेत है दो किसान सब्जी तोड़ रहे हैं खेत में बैगन और भिंडी के भिंडी भिंडी के पौधे दिखाई देते हैं खड़ा हुआ मोर दिखता है एक बकरी लड़के के पीछे पीछे है सब्जिया का ढेर पड़ा है अठारवा है नीचे दिए गए चित्रों के आधार पर कहानी लिखिए, एक जंगल था उस जंगल में बरगद के पेड़ के पास एक हाथी रहता था हाथी और बरगद के बीच पक्की दोस्ती थी एक दिन बात बात में हाथी बरगद पर क्रोधित हो गई और बद बर... और बरगद की डालियां तोड़ने लगा वह बरगद को जड़ से उखाड़ने की बात उखाड़ने की कोशिश करने लगा बरगद का पेड़ उसे समझाने लगा हाथी भैया मुझे क्यों उखाड़ रहे हो मैं सबके लिए बहुत उपयोगी हूँ गर्मी के मौसम में जब सूरज उगने अगन गोला बनकर गर्मी बरसाता है तब सभी पशु पक्षियों में सभी पशु पक्षी को मैं साव देता हूँ अतः मुझे रहने दीजिए मैं आपकी कभी सहायता करूंगा कई दिन बीत गए गर्मी के दिनों में कड़ी धूप के कारण हाथी व्याकुल हो उठा इतने में उसने आवाज छूनी हाथी भैया अकूल मत इस ओर आओ मेरी छाया में बैठो आराम करो यहाँ तुमको गर्मी से राहत मिलेगी हाथी बरगद के पेड़ के नीचे आकर खड़ा है उचे छसमु छेन मिला उसने बरगद के पेड़ का उपकार माना हाथी और बरगद दोनों खुश हो गए